And then, strangely, there was light. I was coming out of the awful yellow water. At least my eyes were. My nose was almost out too. और तब विचित्र बात थी, प्रकाश हो गया। मैं डरावने पीले पानी से बाहर आ रहा था। कम से कम मेरी आंखें आ रही थी। मेरी आंखें बाहर आ रही थी। मेरी नाक भी लगभग बाहर में ही था। देन आई स्टार्टेड डाउन ए थर्ड टाइम। उसके बाद मैं तीसरी बार नीचे की ओर चल पड़ा। आई सक्ड फॉर एयर एंड गॉट वाटर। मैंने हवा खींचनी चाहिए, पर पानी अंदर गया। द येलोइश लाइट वॉज गोइंग आउट। पीली रोशनी बुझने लगी थी। देन ऑल इफोर्ट सीज्ड। तब सारे प्रयत्न थम गए। आई रिलैक्स्ड। मुझे चैन आ गया। इवन माई लेग्स फेल्ट लिम्प एंड ए ब्लैकनेस स्वेप्ट ओवर माई ब्रेन। मेरी टांगें भी शक्तिहीन अनुभव कर रही थी और मेरे दिमाग पर अंधेरा सा छा गया। इट वाइप्ड आउट फियर, इट वाइप्ड आउट टेरर। इसने डर से छुटकारा दिलाया, इसने आतंक को मिटा दिया। देयर वॉज नो मोर पैनिक। अब कोई घबराहट ना थी। इट वॉज क्वाइट एंड पीसफुल। सब कुछ निशुल्क और शांत था। नथिंग टू बी अफ्रेड ऑफ। डरने के लिए कुछ ना था। दिस इज नाइस टू बी ड्राउजी, टू गो टू स्लीप, नो नीड टू जंप, टू टायर्ड टू जंप. It's nice to be carried gently, to float along in space, tender arms around me, tender arms like mothers. Now I must go to sleep. डरने के लिए कुछ ना था, यह अच्छा था। उम्मीद होना, सो जाना, अब छलांग लगाने की जरूरत ना थी। इतना थक चुका था कि छलांग लगा ही नहीं सकता था। अच्छा है आराम से कोई उठा ले जा रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई मुझे आराम से उठा के ले जा रहा है। मुक्त आकाश में बहने के लिए मैं किसी नाजुक हाथों में था। ऐसा लग रहा था कि मैं मुक्त आकाश में बह रहा हूं और मैं किसी नाजुक हाथों में था, मां के जैसे नाजुक हाथों में। अब मुझे सोना ही होगा। I crossed to oblivion and the curtain of life fell. मैं बेहोशी के संसार में पहुंच गया और जीवन का पर्दा गिर गया। The next I remember I was lying on my stomach beside the pool vomiting. अगली बात जो मुझे याद है वो यह है कि मैं ताल के किनारे पेट के बल लेटा हुआ उल्टियां कर रहा था। The chap that threw me in was saying, but I was only fooling. मुझे अंदर फेंकने वाला व्यक्ति कह रहा था, मैं तो सिर्फ मजाक कर रहा था। Someone said the kid nearly died. कोई बोला, वहां पर कोई बोला, क्या बोलता है कि बच्चा लगभग मर ही गया था। Be all right now. अब शांत हो जाओ, चलो। Let's carry him to the locker room. अब शांत हो जाओ, चलो इसे लॉकर रूम में ले चलें। Several hours later, I walked
कई घंटे बाद मैं चलकर घर गया। आई वॉज वीक एंड ट्रेम्बलिंग। मैं कमजोर था और कांप रहा था। आई सुक एंड क्राइड व्हेन आई ले ऑन माई बेड। बिस्तर पर लेटा तो मैं हिल और रो रहा था। आई कुडंट ईट दैट नाइट। उस रात में भोजन ना कर सका। फॉर डेज ए हॉन्टिंग फियर वॉज इन माई हार्ट। कई दिनों तक मेरे दिल में एक भय सा बना रहा। द स्लाइटेस्ट एक्सर्शन अपसेट मी। थोड़ा सा जोर लगाने पर ही मैं बेहाल हो जाता था। द स्लाइटेस्ट exertion upset me, making me wobbly in the knees and sick to my stomach. थोड़ा सा जोर लगाने पर ही मैं बेहाल हो जाता था। मेरे घुटने अस्थिर हो जाते और मेरे पेट में दर्द हो जाता। I never went back to the pool. I feared water. I avoided it whenever I could. मैं उस ताल पर कभी वापस नहीं गया। मैं पानी से डरता था। जहां भी हो सकता मैं उससे बचने का प्रयत्न करता। मैं हमेशा पानी से बचने का प्रयत्न करता। A few years later, when I came to know the waters of the Cascades, I wanted to get into them. कुछ वर्षों बाद जब मैंने झरनों के पानी को देखा तब मैं उनमें जाना चाहता था। And whenever I did, whether I was wading the Titan or bumping river or bathing in warm lake of got rocks, the terror that was seized me in the pool would come back. चाहे वो टीटन या बिपिंग नदी के चलकर पार करने का हो या गॉट रॉक्स की गर्म झील में नहाना हो, वो आतंक जो ताल में मुझे वशीभूत कर चुका था, मुझे डर पैदा कर चुका था, वापस मेरे पास लौट आता था। इट वुड टेक पोसेशन ऑफ मी कंप्लीटली। मैं पूरी तरह उसके वश में हो जाता था। माई लेग्स वुड बिकम पैरालाइज्ड। मेरी टांगे संज्ञा शून्य हो जाती थी। आइसी हॉरर वुड ग्रैब माई हार्ट। एक बर्फीला भय मेरे दिल को जकड़ लेता था। दिस हैंडीकैप स्टेड विथ मी एज द ईयर्स रोल्ड बाय। साल पर साल बीतते गए और यह असमर्थता मेरे अंदर बनी रही। इट कैनोज ऑन मेन लेक्स फिशिंग फॉर लैंडलॉक्ड सैल्मन, बास फिशिंग इन न्यू हैम्पशायर, ट्रॉट फिशिंग ऑन द डेस्यूट्स एंड मेटोलियस इन ओरेगन, fishing for salmon on the Columbia at Bumping Lake in the Cascades. Whenever I went, the haunting fear of the water followed me. मैन की झीलों में नौकाओं पर बैठे जमीन से घिरी सैल्मन मछली को पकड़ना, न्यू हैम्पशायर में वेस मछली का शिकार और ऑरेगन के मेट्रोलियस डेस्यूट्स में ट्राउट मछली को पकड़ना, कोलंबिया और बम्पिंग लेक के झरनों में सैल्मन का पकड़ना। जहां भी जाता जल का आतंकित करने वाला जो डर जो था मेरा पीछा हमेशा करते रहता। इट ruined my fishing trips, deprived me of the joy of canoeing, boating and swimming. यह मेरे मछली पकड़ने के ट्रिप को तबाह कर देता। ये डर जो है मेरे मछली पकड़ने के ट्रिप को तबाह कर देता। मुझे छोटी नाव,
बड़ी नाव चलाने और तैरने के आनंद से वंचित कर देता।